दोनों प्लेस आज मैं फिर से कुछ नया लेके आ चुका हूँ। आज मैं लेके आया हूँ पिजन का ईवा इंफ्रारेड कुकटॉप। तो चलिए इसको ओपन करते हैं। का कुकटॉप जिसमें टच स्क्रीन पैनल है, प्लस इसमें आप आयरन, स्टील, ट्राईप्लाई, एल्यूमिनियम जैसे अन्य यूटेंसिल्स यूज कर सकते हैं। इंडक्शन के साथ आपको एक ग्रिल भी मिलेगी, इसको आप कुछ भी रोस्ट वगैरह करने के लिए यूज कर सकते हैं। प्लस इसमें वोल्टेज कंट्रोल और ऑटो कट ऑफ जैसे सिस्टम भी है। प्लीज लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब टू माई चैनल। थैंक यू।